आप सही हैं अगर आप ऐसा मानते हैं कि स्नीज यानी छींक आपकी नाक से इन फॉरेन पार्टिकल्स को क्लियर करने के लिए आती है, लेकिन सवाल ये है कि आपकी बॉडी को कैसे पता चलता है कि नाक से इन फॉरेन पार्टिकल्स को रिमूव करना है। जब भी आपकी नाक में डर्ट, डस्ट एक्सेट्रा एंटर करते हैं तो ये पार्टिकल्स आपकी नाक में मौजूद इन टाइनी सिलिया में इरिटेशन पैदा करते हैं। सिलिया इस ट्राइजेमिनल नर्व के थ्रू एक सिग्नल आपके ब्रेन तक भेजते हैं और नाक में मौजूद इन फॉरेन पार्टिकल्स को क्लियर करने को बोलते हैं। इस सिग्नल के रिस्पॉन्स में ब्रेन आपकी बॉडी को इंस्ट्रक्शन देता है कि छींक कर इन पार्टिकल्स को नाक से हटाना है। इसके रिस्पॉन्स में आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी लंग्स इस तरह से फूलकर हवा स्टोर कर लेते हैं। इस स्टोर्ड एयर को बाहर निकालने से पहले आपकी टंग मुंह में ऊपर की ओर इस तरह से चिपक जाती है। आपकी आंखें बंद हो जाती हैं और आपके फेस मसल्स कुछ इस तरह से खिंच जाते हैं। लंग्स में स्टोर्ड एयर अब अचानक से फोर्स के साथ आपके नाक और मुंह से छींक के रूप में इस तरह से निकलती है। यहाँ पर मौजूद म्यूकस को, फॉरेन पार्टिकल्स और वाटर ड्रॉप्स को भी लगभग 160 किलोमीटर पर आवर से बाहर फेंक कर सिलिया रिलैक्स्ड मोड में आ पाता है। कंपैरेटिवली आसान है ना 3D में कॉन्सेप्ट समझना। तो और 3D वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाओ।